हेलो दोस्तों, अगर आप भी इसी तरह अपनी बाउंड्री वॉल को सेफ्टी और प्राइवेसी रीजन के चलते एक्सटेंड कराना चाहते हैं, या आप अपने टेरेस पर छोटी मोटी गैदरिंग करते हैं लेकिन आपके आसपास बहुत सारे घर होने के कारण आपको प्राइवेसी एंड सेफ्टी नहीं मिल पा रही है, तो टीम CRX फैब्रिकेशन आज आपके घर के किसी भी एरिया के लिए लाए है वॉल एक्सटेंशन और बाउंड्री पैनल, जिसमें हमने 16 गेज माइल्ड स्टील का यूज़ किया है और इसके बीच में 2 mm लेजर कट डिज़ाइन पैटर्न किया गया है जो इसके लुक को एनहांस करता है। अगर आप भी इसी तरह किसी भी डिज़ाइन पैटर्न में वर्क कराना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। धन्यवाद, और भी इसी तरह के डिज़ाइन पैटर्न के लिए हमारे पेज को फॉलो करें।